रेगिस्तान में तोता एक गोल्डन साइकिल खरीद कर लाता है और रोज जानवरों को राइड कराता है। वह पूरे इलाके में साइकिल वाला तोता के नाम से मशहूर हो जाता है। एक दिन तोता साइकिल छोड़कर नारियल लेने जाता है। तभी एक ऊंट आता है और साइकिल पर डांस करने लगता है। डांस में साइकिल टक टक करके टूट जाती है। तोता लौटकर साइकिल के टुकड़े देखता है और तुरंत पुलिस को बुला लेता है। पुलिस आती है और ऊंट को पकड़कर ले जाती है।